कि सुप्रीम कोर्ट को अपने ही ऑर्डर पर स्टे लगाना पड़ा। कोर्ट ने कहा अरावली एक फ्रेजाइल इकोसिस्टम है और इसकी डेफिनेशन को लेकर और गहरी साइंटिफिक जांच जरूरी है। इसीलिए अब एक हाई पावर्ड एक्सपर्ट कमेटी बनाई गई है जो ये तय करेगी अरावली कहां तक फैली है, कौन से एरियाज इकोलॉजिकल तौर पर क्रिटिकल हैं और कैसे इसे लॉन्ग टर्म बचाया जा सकता है। मतलब लड़ाई अभी खत्म नहीं हुई है। पूरी वीडियो देखने के लिए हमारे YouTube चैनल पर जाएं और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।